आयुर्वेद के अनुसार मार्च और अप्रैल महीने को बसंत ऋतु कहते हैं। इसमें कफ की वृद्धि होती है, तो इस मौसम में ज़्यादातर लोगों को सर्दी, खांसी, जुकाम और बुखार होना बहुत ही कॉमन होता है। तो इस टाइम कुछ हम कफ बढ़ाने वाले आहार से यदि हम परहेज करें तो हम इन सब चीज़ों से बच सकते हैं। तो जैसे कफ बढ़ाने वाले आहार हैं, दही है, फ्रिज की रखी हुई ठंडी चीज़ें हैं, और आपका बहुत ज़्यादा मिठाइयाँ हो गई, दूध की बनी मिठाइयाँ, और कुछ लोग नाश्ते में जो फ्रूट्स का सेवन करते हैं। तो इस मौसम में आप खासकर इन सब चीज़ों से परहेज करें, जिसके कारण आप इन बीमारियों से होने से बच सकते हैं। धन्यवाद।